वेलकम बैक गाइस। तो गाइस अभी हम मंटोका वाटरफॉल से निकल के अब जा रहे हैं खामोश वाटरफॉल की तरफ और रोड चेक कर रहे हैं। ये नया बनाया उन्होंने और सिंगल रोड है, ये बिल्कुल सिंगल से भी आधा रोड है ये। और सामने चेक करें लब्बैक या हुसैन लिखा हुआ है। ये रोड इन्होंने नया ही बनाया है। जितना रोड हम पीछे से भी करके है ना कवर, हमें थोड़ी सी जगह पे मिला होगा तकरीबन कोई 1 मिनट या 30 सेकंड की ड्राइव पे ऑफ रोड। बाकी सारा ये नया रोड इन्होंने बनाया हुआ है, यानी कि आराम से आ सकते हैं, आराम से आप जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बड़ी मज़े की रोड है। और अब जाएंगे खामोश वाटरफॉल तो दिखाएंगे आपको उसका भी फुटेज वगैरह। मंटोका वाटरफॉल में बड़ा इंजॉय किया हमने। वहाँ पे कुछ कराची की ख़वातीन सी जो लोग आए हुए थे, उन्होंने काफ़ी हमारे साथ बातचीत की है, लुत्फ़अंदोज़ हुए। ऐसी बात है कैसे वो चढ़ के उन्होंने वहाँ पे ये लिखा होगा यार, सुभान अल्लाह। गाइस चेक करें, यहाँ भी लब्बैक या हुसैन लिखा हुआ है। चेक करें कितना प्यारा लग रहा है। और यार ये लिखा किस तरह है इसकी समझ नहीं आ रही, क्योंकि ये तो इस तरह के पत्थर हैं कि इसके ऊपर चढ़ेंगे तो ये स्लिप हो जाएगा। ये देखें ज़रा, सुभान अल्लाह। वेलकम बैक गाइस। तो गाइस चेक करें व्यू यार यहाँ का। मुझे लगता है मैं रेगिस्तान में आ गया हूँ, मिट्टी थी काफ़ी पीछे। और ये देखें व्यू यहाँ का, देखें। तो गाइस ऑलमोस्ट हम पहुँचने ही वाले हैं वाटरफॉल पे, पर दूर दूर तक नज़र नहीं आ रही। वेलकम बैक गाइस। तो गाइस यहाँ पे हमें थोड़ी सी ऑफ रोडिंग मिली है, तकरीबन 2 से 3 किलोमीटर का लग रहा है। ये जो पैच है ये इस तरह पे ही है। तो जो वाटरफॉल है खामोश वाटरफॉल, लग रहा है कि उसके इर्द गिर्द ही हैं। मुझे भी यही लग रहा है। वाटरफॉल यही है, खामोश वाटरफॉल। तो गाइस ये है खामोश वाटरफॉल। तो गाइस व्यू देखें इस वाटरफॉल का, माशाल्लाह कितनी प्यारी लग रही है ये वाटरफॉल। तो गाइस लुक एट दिस ब्यूटी। खामोश वाटरफॉल को हमने कैप्चर कर लिया। अब वापस जा रहे हैं खपलों की तरफ। रात को खपलों स्टे करेंगे और इससे आगे जाने नहीं देते, क्योंकि इससे आगे कारगिल वगैरह इंडिया का स्टार्ट हो जाता है और आर्मी आगे नहीं जाने देती। जस्ट यहाँ तक कि आप लोग जा सकते हो। मज़े की थी ये जगह। तो गाइस अब यहाँ से निकलने लगे हैं हम। खामोश वाटरफॉल का व्यू ले लिया, बहुत ही प्यारी जगह थी। यहाँ से 6 घंटे का। बाकी रास्ते में जो आपने देख ली थी जगह, तो यार खामोश वाटरफॉल से काफ़ी आगे आ गए हैं। तो चेक करें, धूप देखें, सुकून आ गया यार, धूप निकली है तो। वरना तो यार कंडीशन बहुत बुरी थी। चेक करें,
मज़ा आ रहा है अब। अब वेदर क्लियर है, आज का था फाइनल के आज बारिश होनी है, तो अब वेदर बिल्कुल क्लियर है। जुमेरात, जुम्मा, हफ्ता, इतवार अब इजी हो जाएगा आगे जाके। और ये भी स्कर्दू का रोड भी ब्लॉक हुआ है। ये जगलोट वाया स्कर्दू है। ये लैंड स्लाइडिंग की वजह से आज हफ्ता तकरीबन 5-6 दिन हो गए तब से वो लैंड स्लाइडिंग की वजह से बंद हुआ है। काफ़ी लोग जो है ना पंजाब से, जो सिंध से आए हुए हैं, वो सब यहाँ पे स्ट्रक हुए पड़े हैं। तो उम्मीद है कि आज सुनने में आया था कि शाम को तकरीबन 2 बजे खोल देंगे रोड को। किसी से पूछेंगे, कोई बता देगा, क्योंकि स्कर्दू में बहुत ज़्यादा टूरिस्ट रुके हुए हैं इस वक्त। तो गाइस चेक करें अल्लाह पाक की कुदरत। ऊपर अभी ये सूरज निकला हुआ है और अभी देखिए बारिश ख़त्म हुई है। ये काफ़ी देर से इसी तरह ही चल रहा था सिलसिला, तो धूप के अंदर बारिश थी यहाँ पे। तो गाइस रोड की चमक को चेक करें, कितनी ज़्यादा चमक रही है। तो गाइस अब हम जा रहे हैं खपलू की तरफ। अस्सलाम वालेकुम। तो गाइस यहाँ से 58 किलोमीटर है खपलू, और अभी यहाँ से चेक पोस्ट से हम लोगों ने अपनी एंट्रीज़ करवाई हैं 5 बाइक की। तो अब खपलू की तरफ जा रहे हैं। यहाँ से तकरीबन हमें 1.5 से 2 घंटे लग जाएंगे खपलू में। 747 किलोमीटर बाइक चली है यहाँ से। अब जब देखते हैं 750 लगा लो, अब आगे देखते हैं कितना किलोमीटर ये बाइक हमें बताती है। बाकी वो चेक करें ऊपर। हाँ नहीं यार, उधर भी बड़ा आला सीन था। हाँ हर तरफ डिफरेंट व्यू हैं भाई इधर के स्कर्दू के। अब खपलू में जाके देखते हैं भाई क्या क्या नज़ारे मिलते हैं हमें। 1.5 घंटा 2 घंटे। हाँ तो गाइस व्यू चेक करें खपलू की तरफ जाते हुए, खपलू साइड जाते हुए। स्कर्दू में हर जगह का एक अपना ही व्यू का मंजर है। यानी कि अगर आप देवसाई जाते हैं, एक अपनी लुक दे रही है जगह। स्कर्दू में एक अपना सीन है। फिर ये जो वाटरफॉल हैं, खामोश, मंटो का वाटरफॉल, उसके बाद सरभंगा डेजर्ट, और अब ये खपलू की तरफ जा रहे हैं, इसका भी एक अपना सीन है। यानी कि अल्लाह पाक ने हर तरफ खूबसूरती से नवाज दिया हुआ है हमारे पाकिस्तान को। तो खपलू आई थिंक रह गया बाकी 40 किलोमीटर या 45 होगा, 40 पे, हाँ इतने ही होगा। भाई चेक कर रहे हैं खपलू में। ओए जालिम व्यू है यार ये तो। कौन है? हाँ हाँ बिल्कुल सीधे सीधे। Holding on, alone without your love. तो गाइस ये चेक करें दरख्त कैसे, कितने प्यारे लग रहे हैं ये। यस
खूबसूरत ये है जगह। I'm holding on, alone without your love. तो गाइस ये खपलू फोर्ट में हम आ गए, आगा खान कल्चर सर्विस पाकिस्तान और 1 पर्सन 400। तो गाइस हमें नहीं लगता कि 400 रुपये इस जगह के देने चाहिए, क्यों? बिल्कुल नहीं जी, देने चाहिए। 50 रुपीज़। I'm holding on, alone without your love.